Power of the Shia, Shia, Shukar Alhamdulillah. Power of the Shia, Shia, Shukar Alhamdulillah. Proud to be Shia, Shia, Ali and Aliullah. हक का जिसने हर मुश्किल में साथ दिया पावर ऑफ द शिया शिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पावर ऑफ द शिया शिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह प्राउड टू बी शिया शिया अली एंड वलीउल्लाह प्राउड टू बी शिया शिया अली एंड वलीउल्लाह खुदा और हुक्म नबी पे अपना सर खम कर दे दुश्मन जैसा भी आ जाए दुश्मन से नहीं डरते क्योंकि मैदानों में हमने हैदर हैदर किया पावर ऑफ द शिया शिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह प्राउड टू बी शिया शिया अली एंड वलीउल्लाह दीन फरोशी हम नहीं करते ये ईमान हमारा जिल्लत से हम जी नहीं सकते ये ऐलान हमारा जुर्रत जज्बे से ही हमने जाम शहादत किया पावर ऑफ द शिया शिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पावर ऑफ द शिया शिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह प्राउड टू बी शिया शिया अली एंड वलीउल्लाह प्राउड टू बी शिया शिया अली एंड वलीउल्लाह हम पैरों हैं दर के हैं जिसने أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمد حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة Respected scholars, elders, brothers and sisters in Islam and those in humanity, peace and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be upon you all. It gives me enormous pleasure to welcome you to this third auspicious Majlis-e Ulama Examination Board annual award ceremony. This is the third occasion that Majlis Ulama have organized this particular award ceremony to recognize the achievements of the children and the centers of our community. We are really grateful to Abu Zar Zone who have hosted today's ceremony. And as is tradition, we begin and open this ceremony with the recitation of the words of the Holy Book, Al-Quran, and for that, I would be very grateful and humbled if Brother Fahar Hussain can join us, and please welcome him with the loudest of your voices with a salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
نسينا أو
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم صلوات Thank you very much, Brother Fahar, for that beautiful recitation of the Holy Book, Al-Quran. Please thank Brother Fahar by reciting a loud salawat. As this event comes just after the occasion of Eid al-Fitr, and it also comes after a numerous series of events that have taken place around this world, it is only fitting that whilst wishing you Eid Mubarak, we also take a moment to reflect and remember all those who have lost their lives across the world through a series of oppressions that have taken place in Pakistan, in Parachanar, in Iraq. And also let us remember not so very long ago, a couple of months ago, just down the road, literally 2-minute walk, there was the Manchester bomb, which claimed the lives of 22 of those living and growing up in this city, going about their lives. And many of them were very young children as well. We have also seen attacks taking place in London, both on the wider community and those that have targeted specifically the Muslim community. So we can categorically say that we condemn and we are against any form of violence against the innocent, wherever they are, whoever they are in this world, because that is the message of the Ahlul Bayt alayhim as-salam. Now let us also remember a couple of our respected elders who have passed away. The mother of respected Maulana Fida Hussain Bukhari Sahib, who passed away sadly on the day of Eid, as well as Maulana Malik Yaqub Sahib of Blackburn,
who passed away in Pakistan yesterday. So let us all join together, reflect and remember, and recite a Fatiha for all the Mu'mineen who have passed away. Fatiha. Salawat. An American anthropologist comments that the solution of adult problems tomorrow depend on large measures on how our children grow up today. Embodied in this statement is the idea that the youth of today are the leaders of tomorrow, and the survival of the human race and its fitness to deal with the problems of tomorrow depend on today's investment in tomorrow's human capital. And this, in fact, is what this evening and this afternoon is all about. It's all about the children. It's all about the investment that has been made in them in becoming closer to the knowledge and closer to the morals and the akhlaq of the Ahlul Bayt alayhimus salam, so that they can grow up leaders of their communities in future. Children are the messages that parents send into a time where they will not be. So therefore, the guests of honor, the most important people in this room today, are the children. If you agree with me, please recite the last salawat. At the same time, we commend the enormous efforts that Majlis Ulama have made as a body in becoming providing a standardized framework for the education of our children. As Imam Ali alayhi salam says, Al-ilmu sultan, knowledge is power. And it is power if you use that knowledge for the betterment of your lives, if you apply that knowledge and learn that knowledge and use it in your lives. So that is the most important message that we have to take away from today. We have all sat these examinations, but you children, now you must use that knowledge and apply that knowledge and live that knowledge in your life, and that is truly how you will become the most powerful of individuals. Before we open the ceremony, and in recognition of the youth of our community, I'd like to invite Brother Abbas Turab to come forward and say a few words. Brother Abbas is the representative of the scouts of Abu Zar Zone. So please welcome him with a loud salawat. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. सबसे पहले मैं तमाम मोमिनीन को यहाँ पे MGS स्काउट्स की जानिब से खुश आमदीद कहता हूँ, और MGS के सदर मोहतरम सैयद अली रज़ा रिज़वी साहब का मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें मिल्लत तशय्यो की खिदमत करने का मौका फरहम किया। अबू ज़र ज़ोन की नुमाइंदगी करते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वक्त 20 से ज़ायद नौजवान जो हैं वो इस कार खैर में शामिल हैं, और इंशाल्लाह हमारा ये अज़्म है कि हम आइंदा आने वाले MGS और आज़ादारी के जितने भी इज्तमात होंगे उनमें हम अपनी मिल्लत की खिदमत करेंगे। और मैं ख़ास तौर पे मशकूर हूँ MGS की तमाम मैनेजमेंट और बिलखसूस हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैयद फिदा हुसैन बुखारी साहब का कि उन्होंने ये स्काउट्स की तश्कील में एक बार फिर अपनी ज़बानों को मुअत्तर करें दुरूद मोहम्मद वाले। मैं MGS स्काउट्स की जानिब से सदर मोहतरम सैयद अली रज़ा रिज़वी साहब को खुश आमदीद कहता हूँ कि वो तशरीफ़ लाए अवार्ड सेरेमनी में, और शुक्रगुजार भी हूँ कि इन्होंने हमें ये खिदमत का मौका फराहम किया। और बिलखसूस जैसा कि मैं कह रहा था कि मैं शुक्रगुजार हूँ
मौलाना सैयद फिदा हुसैन बुखारी साहब का कि उन्होंने हमें यह मौका फराहम किया और स्काउट्स की तश्कील में बहुत ज़्यादा मदद की और इंशाल्लाह हम पुरअज़्म हैं कि इनकी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सलावात। So it's very heartening to see that the Majlis of Ulama Abu Zar Zone has put together this conference, and there are 13 of our Islamic centers and madrasas from across the UK who are represented here today. So we welcome the Husseiniya Islamic Mission from Wolverhampton, the Husseini Mission from Newport, the Imam Organization from Burnley, Markaz-e Ahle Bayt from Bolton, Jamiat al-Muntazir from here in Manchester, the Al-Qaim Center from Coventry, Husseiniya Islamic Mission from Isleworth, Idara Maarif Birmingham, Idara Jafriya in London, Al-Mahdi Center from Southend-on-Sea, Masjid-e Ali from Middlesbrough, the Islamic Society of Newport, the Husseiniya and in Bradford, as well as those who sat their exams in the exam center in Todmorden. So to give a report of the examinations, I'd like to now request respected Sayyid Fidaa Hussain Bukhari, who is the chief examiner for Majlis Ulama, as well as the Secretary of Information, to come forward and say a few words. So please welcome Maulana with the loudest of your voices. Salawat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق محترم صدر گرامی جناب حجۃ الاسلام والمسلمین مولانا سید علی رضا رضی صاحب جناب ایجوکیشن سیکرٹری جناب حجۃ الاسلام والمسلمین मौलाना सैयद नजमुल हसन नकवी साहब और दीगर तमाम उलमाए कराम और मेहमान निगरामी, हमारी अज़ीज़ बहनें और ख़वातीन और बेटियां और जितने भी तुल्लाब जिन्होंने इम्तहान दिया है और इस जहां पर तशरीफ़ लाए हैं, सबका शुक्रगुज़ार हूं। मजलिस उलमा शिया यूरोप ने ये अहम कदम उठाया कि बच्चों की मजहबी तालीम के लिए 7 किताबें शाया की और वो MUS का जो निसाब है वो मुख्तलिफ इस्लामिक सेंटरों में वो पढ़ाया जा रहा है। हमारे तकरीबन 70 के करीब इस्लामिक सेंटर हैं और उनमें अक्सरियत में वो MUS का निसाब पढ़ाया जाता है और हमने एजुकेशन बोर्ड कायम किया और उस एजुकेशन बोर्ड के ज़ेर एहतमाम जो एग्ज़ामिनेशन बोर्ड जो है वो इम्तहान लेता है सालाना और ये एक ही दिन और एक ही टाइम पर पूरे यूके भर में इम्तहान लिए जाते हैं और मेयारी और स्टैंडर्ड जो है इम्तहानों का उसके अतबार से वो पेपर बनाए जाते हैं और फिर सेंटरों में भेजे जाते हैं और उन पेपरों को फिर देखा जाता है, वो जो कमेटी देखती है और उसके बाद ये सालाना हम तकरीब करते हैं। ये तकरीब जो है ये MUS अवार्ड सेरेमनी, ये एनुअल ये तीसरी तकरीब हो रही है और आप देख ही रहे हैं ये प्रोजेक्टर पे भी पिछली जो तकरीब हुई है उनकी भी तस्वीर हम दे रहे हैं। तो पूरे यूके में हम अभी तक तकरीबन 1630 बच्चे जो हैं वो इम्तहान में शरीक हो चुके हैं। इस साल जो इम्तहान हुआ 4 मार्च को, उसमें 331 तलाब ने हिस्सा लिया है और इसमें से ज़ाहिर जब इम्तहान होता है तो कुछ पास भी होते हैं, कुछ फेल भी होते हैं, तो तकरीबन जो हैं वो 49 बच्चे जो हैं फेल हुए और बाकी जो हैं वो कामयाब बच्चे और उनमें से 51% जो है वो बच्चा कामयाब समझा जाता है और हमने उनके लिए जो A स्टार जिन्होंने लिया है
91% जिन्होंने नंबर लिए हैं उन सब के लिए हमने मेडल तैयार किए हैं, और 13 बच्चे ऐसे हैं कि जिन्होंने 100% नंबर हासिल किए और उनके लिए हमने ट्रॉफीज तैयार किए। और इसी तरह जिन सेंटरों में इम्तहानात बरकरार होते हैं और वह MES से तआमुन करते हैं और रिलीजियस तालीम में उनका अच्छा रिकॉर्ड है, उन अदारों के लिए हमने शील्ड यहाँ पर तैयार किए, वो उनको अभी इंशाल्लाह सदर मोहतरम के हाथों से उनको दी जाएगी। तो मैं चूँकि लिस्ट पढ़ दी गई थी कि किन किन सेंटरों ने हिस्सा लिया और वो आए हैं, इसलिए मैं लिस्ट वो नहीं पढ़ता अभी। सिर्फ मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जितना इंतज़ाम हुआ है यहाँ पर, ज़ाहिर है ये मजलिस-ए-उलमा-ए-शिया यूरोप की ये सालाना एनुअल तकरीब है और इसको जो मेज़बानी कर रही है वो अबूज़र कौंसिल कर रही है, और इस अबूज़र कौंसिल में हमारे जो कोऑर्डिनेटर आलमी दीन हैं वो जनाब मौलाना मोहम्मद अरशद तुराबी साहब हैं, और उनके साथ जो टीम है हमने बनाई हुई वो तकरीबन 14 अफराद हैं जो कि अबूज़र कौंसिल के जो अफरा मेंबर हैं, और ये जो हो रही है तकरीब इसको स्पॉन्सर किया है अबूज़र गफ्फारी कौंसिल ने, जो मजलिस-ए-उलमा ने चूँकि 5 जोनों में तकसीम किया है UK को, तो ये जो नॉर्थ वेस्ट का इलाका है इसको हम अबूज़र जोन कहते हैं। तो इस सिलसिले में उनको भी शुक्रिया अदा करता हूँ, सदर मोहतरम का खुश शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने फरमाया कि कौम के बच्चों की तालीम के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी है और हम इसको शुरू किए हुए हैं। तो हमारी गुजारिश है तमाम इस्लामिक सेंटरों से कि जिनमें अभी तक ये MES का निसाब पढ़ाया नहीं जा रहा है वो बच्चों को निसाब पढ़ाएं और ज़्यादा से ज़्यादा दीनी आगाही दें अपने बच्चों को, क्योंकि फरमाया गया है कि अगर वो लोग जो अपने मुल्कों से दूसरे मुल्कों में हिजरत करके जाते हैं, अगर अपनी औलादों का नस्लों का वो दीन की मुहाफ़ज़त नहीं कर सकते तो जायज़ ही नहीं है जाना। तो लिहाजा ये फतावा है उलमाए किराम के, तो अपने बच्चों को दीनी तालीम दे, और हमने मजलिस-ए-उलमा यूरोप ने ये बेहतरीन इत्तमाम किया है कि हमारी जवान नस्ल जो है ये ना सोचे कि दूसरी जगह पे तो उनको अच्छा कोई तालीम में अपना रिजल्ट दिखाएं तो उनको मेडल मिलते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर मेडल भी देते हैं, शील्डें देते हैं ताकि आए और जो मजहबी तालीम है उसको हासिल करें। इस सिलसिले में MES स्काउट हमने तश्कील दी है, जैसा कि अभी ब्रादर अब्बास तुराब यहाँ कह के गए हैं, तो हमने तकरीबन जो हैं वो 30 के करीब जवान जो हैं वो 10 बरले से हैं और 20 यहाँ से मैनचेस्टर से हैं, और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जवान बच्चे खड़े हैं, तो इंशाल्लाह इसको भी आगे मज़ीद बढ़ाएंगे ताकि आज़ादारी के जुलूसों में और दूसरे जो मजहबी तकरीबात होती हैं उसमें भी ये हमारी जवान नस्ल जो है वो आगे बढ़े और तआमुन फरमाए। तो इस सिलसिले में मैं एग्जामिनेशन बोर्ड के सेक्रेटरी सैयद मोहम्मद नकवी का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने इंतहाई मेहनत से जो सनदें तैयार की हैं, मेडल और जितना भी वो काम किए हैं वो ये अंजाम दे रहे हैं। एक दफ़ा फिर मैं तमाम उलमाए किराम का और इस्लामिक सेंटर्स का और जितने भी आप तशरीफ़ लाए हैं दूर से सफ़र करके, क्वेंट्री से हैं, न्यूपोर्ट से हैं और इसी तरह ब्रैडफोर्ड और सब इलाकों से, तो तहे दिल से मशकूर हूँ। खुदावंद आलम आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आप पर अपनी रहमत का साया रखे, और मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ऐसा ना हो कि अभी एक सेंटर अपने मेडल वसूल करके चलता बने, ऐसा ना करें, ये आप जो है आखिर तक रहें, एक दूसरे की खुशियों में जब कहते शेयर करें तो एक सेंटर जो है अपना ले ले इनाम, तो दूसरे सेंटर जो जब बारी है तो वो भी, और जब आप खुश हो जो आ रहे हो तो दुरूद शरीफ पढ़ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। Thank you, Maulana Saab. Please recite a salawat for the Maulana Saab. There's a number of scholars who are with us here today. So just very briefly, we have with us Dr. Abbas Naqvi, who is the central coordinator for Majlis-e-Ulama. Then next to Maulana Saab is Maulana Maroofi Saab, who is the vice president of Majlis-e-Ulama. Then we have in the center
Maulana Sayyid Ali Raza Rizvi Sahib, who is the president of Majlis Ulama. And then we have Sayyid Najmul Hasan Naqvi Sahib, who is the education secretary. And then, of course, Maulana Fida Hussain Bukhari Sahib. Please recite the last salawat for their health and for their well-being. Salawat. It is indeed a blessing to have good leadership, so alhamdulillah for that. I'd like to now request Dawat Dunga Janab Farhad Shah Sahab ko ke wo tashreef laye aur bulan tar salawat. Bismillahir Rahmanir Rahim. टाइम की कमी को मद्देनज़र रखते हुए इमाम ज़माना के हुज़ूर मकबूल के चंद अशआर बुलंद तर सलावात. कैसर भाई ने कहा कि नात के भी एक दो अशआर पढ़े, लेकिन मैं एक चंद अशआर जो है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तर्फ लफ्ज़ी में पेश करता हूँ कि बशर की सरबुलंदी में भी कोई राज होता है, बशर की सरबुलंदी में भी कोई राज होता है, जो सर दे दे सरे मैदान वो सर सर फराज होता है, और जहां पे खत्म होती हैं हदूदे अकल इंसानी वहां से मुस्तफा की शान का आगाज होता है. बुलंदर सलावात और खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफा ना करे, खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफा ना करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे, और दरे रसूल पे ऐसा कभी नहीं देखा कोई सवाल करे और वो अता ना करे, कोई सवाल करे और वो अता ना करे. बुलंदर सलावात. और हिजाबे गैब में जो एक इमाम बाकी है, हिजाबे गैब में जो एक इमाम बाकी है, इसी से दीन मोहम्मद का नाम बाकी है. और बता रहा है किताबे खुदा में सूरा कद, खुदा से राबता सलामो कलाम बाकी है, खुदा से राबता सलामो कलाम बाकी है. बुलंदर सलावत. आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम. आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम. बस यही सदा है सुबह शाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम. आ रहे हैं आप, चल रही है ये खबर, सज रहे हैं रास्ते तमाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम. सलावत. हर नफस तुझे मेरा सलाम अर्ज है, मैं तो क्या हूँ हर नबी वली पे फर्ज है, दो जहां में तेरा एहतराम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम. आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम. सलावत. और दो जहां की बादशाह
शाह तेरी जात है, तू है उसका हाथ जो खुदा का हाथ है, तेरे हाथ बैयते तमाम, ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। आप पर दुरूद और सलाम, ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। सलावत। Now I'd like to request Maulana Sayyid Najmul Hasan Naqvi Sahab, who's the Education Secretary of Majlis Ulama, to step forward and give the report on behalf of the Education Department. Salawat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مجلس علماء شیعہ یورپ نے یقیناً اس میں کچھ شک نہیں ہے کہ ہماری آنے والی نسلیں ہمارا بیسک ایسٹ بھی تو وی ہیو پلانڈ اے ملٹی ڈائمینشنل ایجوکیشنل پلان فار آور نیکسٹ کمنگ جنریشنز سو جیسے مولانا سید فدا حسین بخاری صاحب نے بیان فرمایا ابھی پروجیکٹ پہ سلائڈز بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ جو 7 بکس پلس عربی قاعدہ بھی ابھی اس وقت موجود ہے ویب سائٹ کے اوپر میں سے علماء کی یہ ایک بیسک کریکلم ہے جو کہ ہم نے کیا ہے رکھا ہے اپنی نیکسٹ جنریشن کے لیے تو یہ کاوش ہے اور الحمدللہ اس وقت اکراس دا یو کے مدارس میں زیادہ تر یہی نصاب پڑھایا جا رہا ہے اور لوگ بھی اس وقت الحمدللہ ہم شکر گزار ہیں اپنی قوم و ملت کے بھی کہ جنہوں نے اس وقت اس پروجیکٹ کو بھی ویلکم کیا ہے اگلے مرحلے میں یہ جو اینول ایگزام کے حوالے سے بھی آپ نے رپورٹ سنی ہے گزشتہ چند سال سے یہ سلسلہ جاری ہے ہماری رف انفارمیشن یہ ہیں کہ اس وقت شیعہ مدارس میں جو بچے پڑھ رہے ہیں اکراس دا یو کے دیز آر 10,000 ان نمبر یہ ایک بڑی تعداد ہے جو شیعہ قوم کی اور واقعاً ہمیں وی آر پراؤڈ آف دس جنریشن تو اس وقت بہت سارے مدارس میں یہی نصاب جو ہے وہ پڑھایا جا رہا ہے ان فیوچر ہماری کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ اس کو نصاب کو ایک گورنمنٹ کے ساتھ افیلیشن کے ذریعے اس کو ریکگنائز بھی کیا جائے تاکہ اس کی لیگل صورتحال بھی جو ہو جائے میں عرض کروں کہ اس وقت بچوں میں بہت زیادہ انتھیوزم پایا جاتا ہے بچے بڑے شوق سے جو ہمارے پاس اس وقت رپورٹس موجود ہیں مختلف مدارس میں بچے شوق کے ساتھ آتے ہیں اور آ کے اس امتحان میں شرکت کرتے ہیں میں ایک بچے کا یہاں اسپیشلی ذکر بھی کرنا چاہوں گا 6 سال کا بچہ امتحان سے 1 ہفتہ پہلے اس نے اپنی ماں کو جا کے والدین سے کہا کہ آئی وانٹ ٹو پارٹیسپیٹ دا ایگزامینیشن ایم یو ایس ایگزام اور جبکہ اس کی کوئی تیاری اس وقت نہیں تھی اس کے اصرار پہ جو ہے وہ والدین نے اور 2-3 دن کے اندر اس بچے نے امتحان دیا اور ماشاءاللہ بہت اچھے نمبروں میں اس نے پاس کیا ہے وہ بچہ اسی محفل میں موجود بھی ہے ایک صلوات کو فرمائیں گے تو اس اعتبار سے میں عرض کر رہا تھا کہ امتحانات میں اس وقت بچے انتہائی شوق اور سے شرکت جو ہے وہ کر رہے ہیں اس کے بعد جو میں عرض کرنا چاہوں گا اگلا جو پروگرام ہے وہ یہی ایوارڈ سرمنی ہے جو ہر سال ہو رہی ہے اور مسلسل الحمدللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ اس کا لیول اس کا سٹینڈرڈ جو ہے وہ اس طرح کا ہو کہ انشاءاللہ ہمارے آنے والے بچے جو ہیں اس پہ بھی واقعاً پراؤڈ ہوں اور یہ ایوارڈ سرمنی انشاءاللہ ان دا نیکسٹ کمنگ ایئرس انشاءاللہ ول ٹرائی ٹو میک اٹ مور اسٹینڈرڈیبل ایوارڈ سرمنی اس کے بعد یوتھ کے حوالے سے جو اور اس وقت ہم اپنے نوجوان نسل کو جو قریب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ آپ کی اطلاع میں گزشتہ تقریباً 5 سال سے مجلس علماء کی طرف سے
फातिमिया कैंप के नाम से एक सालाना इज्तिमा होता है बच्चों की रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ के हवाले से भी। और ये कैंप्स इतने कामयाब हुए हैं कि इस वक्त बहुत सारी फैमिलीज़ इन द यूके ऐसी हैं जिनके बच्चे जाने के बाद जब वो वापस घरों में आए हैं तो उन घरों में एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है। आई कैन से इन बच्चों ने वापस आके एक रेवोल्यूशन, एक बहुत बड़ा चेंज जो है अपने घरों में पैदा किया है। इंशाल्लाह ये प्रोग्राम भी नहीं बच्चों के लिए जो है वो जारी हो सारी है। अगले जो दो पॉइंट्स मैं अर्ज़ करना चाहूँगा स्पेसिफिकली आपकी बहुत ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है वो ये है कि इस वक्त यूके में जितने बच्चे भी पढ़ रहे हैं ज़्यादा जो है बच्चों को पढ़ाने में हमारे वॉलंटियर्स टीचर्स जो है वो काम कर रहे हैं। ज़ाहिर है कि हर जगह रेजिडेंट आलम की सहूलत भी मुयस्सर नहीं है और रेजिडेंट आलम ज़ाहिर है कि एक आदमी भी ये सारा काम नहीं कर सकता। लिहाजा इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर ये जो तादाद है तकरीबन हमारा अंदाज़ा है कि 300 से ज़्यादा वॉलंटियर्स इस वक्त पूरे यूके में काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और इन बच्चों को पढ़ा रहे हैं। हमें ज़रूरत है कि अपने फ्यूचर जो चैलेंजेस हमें दरपेश हैं कौम की तरबियत और तालीम और एजुकेशन के हवाले से, आप बेहतर जानते हैं कि आने वाली नस्लों के सवालात को एड्रेस अभी हम नहीं कर रहे। हमारे जो इस वक्त इंस्टीट्यूशंस है इमाम बारगाहों की शक्ल में, मेंबर की शक्ल में जो मौजूद हैं, नॉर्मली हम उर्दू स्पीकर्स बुलाते हैं और जो इंग्लिश स्पीकर्स भी आ रहे हैं उनमें भी बाज़ मसाइल हैं, जिसकी वजह से ज़रूरत है कि हम बच्चों की इन एजुकेशनल ज़रूरियात के हवाले से, ज़ाहिर है कि जो बच्चे यहाँ पर ब्रॉट अप हुए हैं, जिनकी परवरिश यहाँ पर हुई है, उनके क्वेश्चंस बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। हमारी वो नस्लें जो पाकिस्तान से बरे सगीर से इधर आई थी, उनकी ज़रूरियात, उनकी रिलीजियस नीड्स टोटली डिफरेंट हैं और हमारी नस्लों के सवालात जो हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। लिहाजा इंशाल्लाह अनकरीब फ्यूचर में हमारा प्रोग्राम यह है कि टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज के हवाले से एक सीरीज़ जो है पूरे यूके में इंशाल्लाह इस सिलसिले को शुरू किया जाएगा। और अगले पेज पे एक आउटलाइन आप देखेंगे जो कि इस एजुकेशनल प्रोग्राम के हवाले से हमने एक आउटलाइन बनाई है। ये आउटलाइन जो है वो हमारे टीचर्स के लिए स्पेशली एक कौन सा मॉडल है जो कि एजुकेशनल सिस्टम के हवाले से वी हैव टू गिव आवर कमिंग जनरेशंस। तो ये एक आउटलाइन है, इंशाल्लाह डिटेल का वक्त नहीं है, इसको हम अपने उन प्रोग्रामों में इंशाल्लाह डिटेल के साथ जो है वो डिस्कस करेंगे। और फिलहाल जो अभी अगला पॉइंट है पॉलिसी एंड प्रोसीजर्स के हवाले से चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड सेफ गार्डिंग, हमें ज़रूरत है कि अपने मदारिस को, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आने वाले दौर में गवर्नमेंट की तरफ से ओवरऑल इस सोसाइटी की तरफ से जो चैलेंजेस मौजूद हैं उसके लिए ज़रूरी है कि वी शुड लीगलाइज आवर मदारिस। हमें ये सारा सिस्टम जो है वो लीगलाइज करना है। इसके लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन और सेफ गार्डिंग के हवाले से बहुत सारी पॉलिसीज और प्रोसीजर्स की ज़रूरत है। ये पॉलिसी और प्रोसीजर्स मजलिस उलमा शिया यूरोप की तरफ से एक बुकलेट की शक्ल में शाया हो चुका है और हमारी ख्वाहिश है कि सारे मदारिस और दीनी इदारे जो हैं इसको मतलब है शामिल करेंगे और इंशाल्लाह इस सिलसिले में इंशाल्लाह अनकरीब हम विज़िट भी करेंगे मदारिस को और डिटेल जो है वो आपकी खिदमत में अर्ज़ करेंगे। और लास्ट पॉइंट अभी आपने सुना ही है, देखा ही है, ये बिल्कुल एक इब्तदाई काविश है। ये स्काउट्स नौजवान जो आपको नज़र आ रहे हैं ये भी एक एंगेज करने का मसला है कि हम अपनी आने वाली नस्ल को एंगेज करें किसी न किसी तरह। इस वक्त सूरत हाल मुश्किल, एक अहम पॉइंट ये है कि इस वक्त जो फ्रॉम 15 टिल 25 ये एज का ऐसा दौरानिया है, ऐसा ड्यूरेशन है कि हमारे अक्सर नौजवान किसी इदारे के अंदर नहीं हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन के नहीं हैं, कोई किसी इनके पास इनके लिए कोई प्रोग्राम नहीं है। तो बहरहाल मजलिस उलमा की एक काविश है, इंशाल्लाह बहसियत है एक ग्रुप के, एक टीम के, इंशाल्लाह हम इस काम को आगे बढ़ा रहे हैं। जिस तरह आपका तआवुन हमारे शामिल हाल है, होपफुली इंशाल्लाह इन द फ्यूचर वी होप यू विल बी विद अस। और इंशाल्लाह ये जितने बड़े प्रोग्राम हैं अल्लाह सुभान व तआला और इमाम ज़माना सलावतुल्लाह सलामुल्लाह अलैह की ताईद व नुसरत से इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे। हमारी कामयाबी इंशाल्लाह दीन की कामयाबी है,
आखिरी एक बात कह के मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, इमाम ज़माना सलावतुल्लाह सलामुल्लाह अलैह, के ज़हूर के हवाले से जो बातें मौजूद हैं उसमें एक अहम तरीन जो इमाम के ज़हूर की अलाम हैं उनमें एक अलामत यह है कि हज़रत के ज़हूर से पहले सूरज मगरब से तुलू होगा। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये सूरज अहले बैत अलैहिम सलाम के उलूम का सूरज है और हम बिल्कुल वेस्ट में मौजूद हैं। इंशाल्लाह आवर जनरेशंस दे विल बी कैपेबल टू ब्रिंग दिस दिस सन फ्रॉम द वेस्ट। सलावात पर मोहम्मद व अली मोहम्मद। Please thank Maulana Najmul Hasan Naqvi by reciting a warm salawat. As Maulana Saab rightly stated, education is a holistic undertaking and there needs to be an equal emphasis on social, emotional as well as cultural development of our children. And there are various means and tools that are available for it. And he mentioned, of course, ceremonies such as today, as well as the Fatimiyah camp, which are immensely important. We're grateful to our leadership for giving us this framework once more. So please thank him again with a loud salawat. Now on to the main event and what this ceremony and this gathering has been all about. The chief chief guests of this ceremony are in fact the children. So this ceremony has all been about celebrating their achievements, all of them who have taken part in this exam, regardless of whatever mark they have got. They all deserve to be congratulated for their efforts. So please thank all the children and their parents by reciting a loud salawat. The first child that we wish to invite and recognize is Ali Zamin Kazmi from Al Qaim Madrasa in Coventry. Please recite a loud salawat. Give the medal to your dad. Karrar Hussain Haidri. Sayyid Ali Wasi Bukhari. Shahbaz Ali Shah. Power of the Shia, Shukr Alhamdulillah. Power of the Shia, Shukr Alhamdulillah. दीन हक का जिसने हर मुश्किल में साथ दिया। पावर ऑफ द शिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। पावर ऑफ द शिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। प्राउड टू बी शिया, अली अंदलियुल्लाह। प्राउड टू बी शिया, अली अंदलियुल्लाह। हुक्म खुदा और हुक्म नबी पे अपना सर खम कर दे। दुश्मन जैसा भी आ जाए दुश्मन से नहीं डरते, क्योंकि मैदानों में हमने हैदर हैदर किया। पावर ऑफ द शिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। प्राउड टू बी शिया, अली अंदलियुल्लाह। दीन फरोशी हम नहीं करते ये ईमान हमारा, जिल्लत से हम जी नहीं सकते ये ऐलान हमारा। जज्बे से ही हमने जाम शहादत दिया। पावर ऑफ द शिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। पावर ऑफ द शिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। प्राउड टू बी शिया, अली अंदलियुल्लाह। प्राउड टू बी शिया।